भाई रुको रुको, ये बहुत मजेदार वीडियो है जहाँ पे एक लड़की ने अपने बॉयफ्रेंड को छोड़कर दूसरे लड़के के साथ मूवी देखने गई। मुझे तुमसे एक बात पूछना है। तुम मुझको चीट कर रही हो ना? तुमको लगता है कि मैं तुमको चीट करूंगी? उस लड़के के साथ दीवानियत मूवी देखने क्यों गई थी? ताकि तुम्हारा पैसा। और अभी तो रुको। सॉरी यार, मैंने तुमको गलत समझा। गाली नहीं दे सकता, गाली नहीं दे सकता। मुझे नहीं पता था कि तुम मेरे पैसे कितनी बर्बाद